नमस्कार दोस्तों। तो आज हम बनाते हैं प्रेस्टीज इलेक्ट्रिक केटल में चाय। प्रेस्टीज इलेक्ट्रिक केटल है, ये आपको आएगा 1 लीटर का। ये है प्रेस्टीज इलेक्ट्रिक केटल। इसमें आज हम बनाते हैं बढ़िया पैकी चाय। इसके लिए है आज हम यूज कर रहे हैं चाय पत्ती, अदरक और इलायची पाउडर, शक्कर, पानी और दूध। तो इस इलेक्ट्रिक केटल में हम पानी का यूज कर रहे हैं। अब पानी थोड़ा उबालते हैं। केटल स्टार्ट हो चुका है, पानी उबल रहा है। ये पानी उबल रहा है, इसको थोड़ा अभी बंद करते हैं। इसमें चाय पत्ती, थोड़ा शक्कर, स्वादानुसार अदरक और इलायची पाउडर, ये सब हमने इसमें मिक्स किया है। अब इसको और स्टार्ट करते हैं। तो देखिए चाय बनना स्टार्ट हो चुका है। चाय बन रही है। स्वाद भी अच्छा आ रहा है। जैसे ही ज़्यादा उबाल आता है वैसे ही हम इसे केटल को बंद कर देंगे। बढ़िया से चाय बन रही है, ये देख रहे हैं आप। अब इस केटल को हमने बंद कर दिया है। तो ये बन चुकी है चाय। ये सबसे बेहतरीन चाय बनी है।